नमस्कार दोस्तों, डिस्कवर इंडिया बाय रोड में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज के वीडियो में हम आपको लेके जा रहे हैं गुजरात के अहमदाबाद के स्थित एक ऐसी जगह पर जो काफ़ी कम लोगों को पता है। वैसे तो पिछले वीडियो में भी हम अहमदाबाद में ही थे, जहां पर हम आपको साइंस सिटी ले गए थे। तो आज हम अहमदाबाद से 69 किलोमीटर दूर एक ऐसी जगह पर जा रहे हैं जिसका नाम है झंझारी वाटरफॉल। झंझारी वाटरफॉल अहमदाबाद से दूर एक बायड करके जगह है, वहाँ पर स्थित है। तो आज हम आपको वहीं पर लेकर जा रहे हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ का रास्ता भी काफ़ी खूबसूरत है और हरियाली से भरा हुआ है। झंझारी वाटरफॉल पहुँचते ही वहाँ पर आपको एक पार्किंग लॉट मिलेगा, जहाँ पर अपनी कार पार्क कर सकते हो। जैसे ही हम पार्किंग में हमने कार खड़ी की, हमने देखा कि हमारे आसपास काफ़ी सारे मोर थे। यकीन मानिए दोस्तों, जिस तरह हमारे घर के आसपास चिड़िया और कबूतर होते, वैसे हमने यहाँ पर मोर देखे। पहले जब हम यहाँ पर आए तो हमें लगा कि वाटरफॉल कहीं आसपास नज़दीकी है, लेकिन यहाँ पर इस तरह के ये स्टॉल थे। उन्हें पूछने पर पता चला कि वाटरफॉल जो है ये यहाँ से करीबन 1.6 किलोमीटर अंदर की तरफ है और वहाँ पर जाने के लिए आपको करीबन 1 घंटा लगेगा। तो यदि आपको चलने में कोई परेशानी हो तो आपको यहाँ पर आने से पहले ज़रूर सोच लेना चाहिए दोस्तों। यहाँ पर एंट्रेंस की तरफ ही खाने पीने के कुछ स्टॉल है, जहाँ पर आपको लाइट रिफ्रेशमेंट और कोल्ड ड्रिंक एवं पानी की बोतलें मिल जाएंगी। बट हो सके तो अपना थोड़ा बहुत खाना पीना अपने साथ में रखिएगा। और यदि आपको चलने में फिर भी थोड़ी बहुत परेशानी हो रही हो तो हमने यहाँ पर देखा कि यहाँ पर ये इस तरह के ऊँट वाले लोग बैठते हैं जो आपको अंदर वाटरफॉल तक ले जाते हैं। तो हमने जब उन्हें पूछा तो उन्होंने कहा कि वाटरफॉल काफ़ी अंदर है, आपको 3 किलोमीटर चल के जाना पड़ेगा। तो उन्होंने हमें डराना शुरू कर दिया। और जब उनसे हमने प्राइस पूछा तो वो लोग 150-200 रुपया पर पर्सन बताने लगे, और वो भी खाली एक तरफ का, मतलब सिर्फ वहाँ पर आपको छोड़ के आ जाएंगे। आने के लिए आपको अलग से वापस जो है 150-200 रुपये चुकाना पड़ेगा। तो दोस्तों, हमें तो चलने से कोई प्रॉब्लम नहीं था, तो हम वहाँ से आगे चलने लगे। लेकिन यदि आपको अगर जाना है तो आप इन ऊँटों का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अक्सर हम सब जानते हैं कि जब भी हम कोई वाटरफॉल की लोकेशन पर जाते हैं तो हमें बारिश के समय में जाना चाहिए, लेकिन अभी इस समय यहाँ पर बारिश भी इतनी सारी नहीं पड़ी थी, तो उस वजह से रास्ता तो काफ़ी अच्छा था। जैसे कि आप देख सकते हो कि रास्ता तो मिट्टी वाला है, लेकिन यहाँ पर कीचड़ जो है नहीं के बराबर है। लेकिन अगर आप फुल बारिश में आएंगे तो शायद हो सकता है कि यहाँ पर बहुत सारा कीचड़ हो जाए और आपको चलने में परेशानी हो। और ये जो आप हमारे राइट साइड में देख रहे हो, यह भी एक्चुअली एक यह नदी का ही भाग है, लेकिन अभी यह यहाँ पर सूखा हुआ है क्योंकि इतनी बारिश नहीं हुई है कि यहाँ पर पानी हो, वरना अब हम जहाँ से चल के जा रहे हैं यहाँ पर भी पानी भर जाता होगा। और वहीं बातों बातों में हम यहाँ के ये पहले चेक पॉइंट पर आ गए। यहाँ से आपको राइट साइड की तरफ टर्न लेना है। वहाँ से जैसे ही हम आगे बढ़े, मेरा बेटा वापस आया मेरी तरफ और कहने लगा कि आगे भी एक ऊँट वाला खड़ा है जो कह रहा है कि अभी वाटरफॉल काफ़ी अंदर की तरफ है और आपको अभी बहुत चलना है। दरअसल वो हमें डराने की कोशिश कर रहा था ताकि हम उसके ऊँट पर बैठ जाए, लेकिन हम तो 4 लोग थे और उसका ऊँट एक ही था, तो वैसे ही हमें ऊँट पर बैठना नहीं था, तो हम अपना रास्ते पर आगे चलने लगे। अगर आप 2 व्हीलर से आते हो तो आप यहाँ तक बाइक को भी ला सकते हैं। दोस्तों, रास्ता काफ़ी ठीक ठाक है, मतलब आपको यहाँ पर वैसे चलने में कोई परेशानी होगी नहीं। हाँ, यदि आपके साथ में कोई सीनियर सिटीज़न हो तो शायद उसे यहाँ पर चलने में तकलीफ़ हो सकती है, तो हो सके तो ऐसी जगह पर आप सीनियर सिटीज़न के साथ ना आए तो ही अच्छा होगा। और आपको हमारे लेफ़्ट साइड में जो रिवर दिख रही है, दरअसल वाटरफॉल उसी रिवर से होता है। इस रिवर का नाम है वत्राक रिवर। जी हाँ, ये वत्राक नाम की रिवर है जिसमें यह वाटरफॉल गिरता है और उसी वजह से ये रिवर बनती है। दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ कि ये जो वीडियो अभी हम जिस कैमरे से शूट कर रहे हैं, क्योंकि काफ़ी बार लोग मुझे कमेंट करके सवाल पूछते हैं कि आप यह कौन सा कैमरा यूज़ करते हो। दरअसल ये जो कैमरा है ये एक ख़ास तरह का कैमरा है जिसे 360 डिग्री कैमरा कहा जाता है। इसे शूट करने के समय हम कोई भी डायरेक्शन में शूट कर सकते हैं, क्योंकि ये हमारे आसपास का पूरा 360 डिग्री का जो एरिया है वो कवर करता है। मतलब एक समय में ये सब बाजू शूट कर रहा होता है। तो जब भी आप इसे एडिट करते हो तो आपको उस समय नक्की करना होता है कि आपको कौन सा एंगल जो है वो आपको फ्रेम सामने की तरफ रखना है।
तो इस वजह से इसको एडिटिंग करना भी काफ़ी आसान हो जाता है और ये दिखने में भी काफ़ी खूबसूरत लगता है। यहाँ पर ये कुछ ब्रिज का मतलब मेरे ख्याल से कुछ फेंसिंग वॉल का काम चल रहा था। शायद हो सकता है कि पिछले समय जो कुछ बारिश बहुत ज़्यादा आ गई थी तो यहाँ की जो दीवार थी वो पतली होने की वजह से ढह गई थी, तो अभी यहाँ पर इन लोग एक बड़ी मजबूत दीवार बनाने का काम कर रहे थे। कहीं कहीं आपको अपने परिवार का भी ख्याल रखना होता है, क्योंकि अगर रास्ता जो है वो थोड़ा कठिन हो तो आपको वहाँ पर उनको हाथ देकर उतारना होता है, तो ऐसी जगहों पर आपको साथ साथ में ही रहना चाहिए। और जब भी हम वहाँ से आगे बढ़े तो हमने देखा कि यहाँ पर भी एक बाइक खड़ी थी, तो तभी हमें पता चला कि ये जो रास्ता जिस पे अभी हम चल रहे हैं, यह रास्ता दरअसल और एक आगे जिस हम पक्के रास्ते से आए वहाँ से एक कच्चा रास्ता भी आता है, जो अभी मैं आपको मैप के थ्रू दिखा रहा हूँ। तो यदि आप जो ग्रीन वाली लाइन है वहाँ से अगर आप अंदर की तरफ आओगे इस रास्ते से होकर, तो आप यहाँ तक अपनी बाइक या कार से भी आ सकते हो। तो अभी हम जितना चले उतना हमें चलने की ज़रूरत नहीं है और आप सीधा इस पॉइंट पर पहुँच जाओगे। तो इस वजह से आपको मतलब जो आधा डिस्टेंस है वो कम चलना पड़ेगा। हालांकि हमें यहाँ पर आने के बाद पता चला, और इसीलिए मैं आपको इस वीडियो में ये बात खास अलग से बता रहा हूँ, ताकि आपको भी ये हमारी तरह इतना पूरा ना चलना पड़े, सिर्फ आधा चल के ही आप यहाँ तक पहुँच सकें। दोस्तों रास्ता काफ़ी खूबसूरत है और यहाँ पर आपको हर समय कहीं ना कहीं मोर की आवाज़ भी सुनाई देती रहेगी, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पर मोर काफ़ी संख्या में है, तो इन्हें आपको हर पल आपको इनका आवाज़ सुनाई देता रहेगा। और जितना हमें लगता है कि मतलब लंबा है, उतना अगर हम परिवार में सब साथ में हो और चल के जा रहे हो तो वाकई में यकीन मानिए दोस्तों इतना लंबा लगता नहीं है। सफ़र कहाँ कट जाता है हमें पता ही नहीं चलता। जैसे जैसे हम आगे बढ़े तो हमने देखा कि यहाँ तक भी लोग बाइक लेकर आए हुए हैं। मतलब यहाँ पर भी आप अगर 2 व्हीलर से आते हो तो आप यहाँ पर ड्राइव करके आ सकते हो। बस आपको कहीं पे जाने के लिए सही रास्ता पता होना चाहिए दोस्तों। अगर आपको सही रास्ता पता नहीं है तो आपको वहाँ पर पहुँचने में परेशानी होगी। और ये जो पॉइंट है ये यहाँ पे लास्ट पॉइंट है, जहाँ पर अगर आप ऊँट से आते हो तो आपको यहाँ पर छोड़ा जाता है। तो हमने इन्हीं ऊँट वाले भाई साहब से पूछा कि भाई अभी और कितना दूर है, तो उन्होंने वही बताया कि आप बिल्कुल पहुंच गए, सामने की तरफ ही वाटरफॉल है। लेकिन अभी यहाँ पर कैसा है कि यहाँ पर 2 वाटरफॉल है, एक जो है वो हमारी मतलब लेफ़्ट साइड में है और एक सामने सीधा का सीधा है। जो लेफ़्ट साइड में वाटरफॉल है वो उन्होंने बताया कि करीबन 150 से 200 फुट डीप है, तो वहाँ पर आपको नहीं जाना चाहिए क्योंकि वो काफ़ी डीप है, तो आपको वहाँ पर मतलब फैमिली के साथ जाने में आपको प्रॉब्लम हो सकता है। और दूसरा जो वाटरफॉल है वो सीधा सीधा है, जहाँ पर आप आसानी से अपनी फैमिली के साथ में समय व्यतीत कर सकते हो। तो एक एक करके हम आपको आज दोनों वाटरफॉल दिखाएंगे। तो चलिए चलते हैं जंजारी वाटरफॉल की तरफ। और ये जो हम चल रहे हैं अभी जिस रास्ते से, पथरीला रास्ता, अगर यहाँ पर फुल बारिश हो तो ये हर जगह पे यहाँ पर वाटरफॉल ही होता है। मतलब ये पूरा वाटरफॉल का ही पार्ट है। अभी तो ये पानी कम होने की वजह से एक छोटे से भाग तक सीमित रह गया है, लेकिन अगर आप नॉर्मल फुल रेन में आओ तो यहाँ पर हर जगह पे आपको पानी ही पानी दिखाई देगा। और फाइनली हम पहुँच गए यहाँ के ये वाटरफॉल पे, जो यहाँ का मतलब मेन वाटरफॉल है। ये यहाँ का लास्ट पॉइंट है जहाँ पर हमें पहुँचना होता है। और जैसे कि आप देख सकते हो कि बारिश शुरू हो गई है और थोड़े थोड़े जो ड्रॉप्स है ये मेरे कैमरे पर भी गिर रहे हैं, लेकिन वहीं कुछ ज़्यादा बारिश हुई नहीं और तुरंत जो बूंदाबांदी थी वो रुक गई। तो अभी ये जो पानी देख के हमारी भी इस पे जाने की इच्छा हो गई। पहले हम यहाँ पर अंदर नहीं जाने वाले थे, लेकिन फॉर सेफ साइड हम यहाँ पर अपने एक एक्स्ट्रा जो पैर कपड़े की लेकर आए थे, तो हमने सभी ने इसमें अंदर जाने का फ़ैसला किया।
तो लीजिए दोस्तों, मैं और मेरा बेटा तो हम लोग आ गए अंदर वाटरफॉल में, क्योंकि हमारे पास तो हमारे एक एक्स्ट्रा कपड़े थे। लेकिन मेरी वाइफ और मेरी बहन की लड़की दोनों बाहर की तरफ बैठे हुए हैं, क्योंकि उन्हें अंदर आने में थोड़ा सा डर लग रहा है। हालांकि डरना इसीलिए है क्योंकि ये जो पानी है और जो पत्थर है ये काफ़ी फिसलन वाले हैं, तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा सावधान रहने की ज़रूरत है। लेकिन जहाँ पर बीच में थोड़ी सी रेत है, आप वहाँ पर पैर रख के धीरे धीरे आगे बढ़ सकते हो। बाकी यहाँ पर फिसलन बहुत ही है, तो आपको यहाँ पे बिल्कुल लापरवाह नहीं रहना है, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी पैर फिसला तो आपको भारी जो है वो चोट लग सकती है। आपके सर में, आपके कमर में, पीठ में, कहीं पर भी लग सकता है आपको। तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा सावधान रहना है। आपको यहाँ पर लापरवाही बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। और बाकी आपको तो यहाँ पर इस वाटरफॉल का आनंद लेना है जिस तरह से अभी हम लोग ले रहे हैं। दोस्तों पानी काफ़ी साफ़ सुथरा है, यहाँ पर आपको काफ़ी मज़ा आएगा अंदर जाने में। मतलब अगर आप यहाँ पर आए हो तो आपको यहाँ पर नहाए बिना तो आपको जाना ही नहीं है। या मैंने देखा यहाँ पर काफ़ी सारे लोग आए थे जो नहा नहीं रहे थे, मतलब सिर्फ बाहर ही रुक के देख रहे थे। दोस्तों इतना अगर चल के आते हो तो नहाना तो बनता ही है। और वैसे भी मतलब मुझे और मेरे बेटे को नहाने का, पानी का बहुत ही शौक़ है, तो ऐसी जगह पर आने के बाद हम खुद को रोक नहीं पाते हैं। हम लोग करीबन आधा पौना घंटा पानी में हमने एंजॉय किया होगा। और वहीं हमने देखा कि बाहर की तरफ कुछ मतलब यहाँ के जो लोकल गांव वाले थे वह मतलब यात्रियों के लिए मैगी बना रहे थे। तो दोस्तों अगर आप ठंडे ठंडे पानी में अगर आपने नहाया है और आपको सामने अगर गर्मा गर्म मैगी मिले तो उससे बेहतर क्या हो सकता है। तो हमने फिर उनको 2 प्लेट बनाने का ऑर्डर दिया, और वो यहाँ पर इसी तरह से जो अवेलेबल जो लकड़ियाँ होती है उसी के ऊपर उन लोग इस तरह से ये मैगी बना कर देते हैं। और यकीन मानिए दोस्तों, ये जो 50 रुपये की मैगी है, लेकिन ईच एंड एवरी जो है इसका ये पैसा वर्थ है, क्योंकि एक तो आप उनको भी सपोर्ट कर रहे हो जो यहाँ के जो गरीब लोग हैं, गांव वाले हैं, जो मतलब एक मेहनत करके पैसा कमा रहे हैं। और दूसरी सबसे मेन बात कि आपको ऐसी जगह पर गर्मा गर्म मैगी कौन खिलाएगा। और ये अभी हम आ गए यहाँ के ये दूसरे वाटरफॉल के पास, जो कि मैंने बताया कि आपको ऊपर से करीबन 100 से 150 फीट डीप है। तो जी हाँ दोस्तों, जैसे कि उस भाई साहब ने हमें बताया था, बिल्कुल सही बात है। ये वाटरफॉल जो है ये काफ़ी नीचे की तरफ है, और अगर आप यहाँ से बोल रहे कि कोई लोग जंप करते हैं, लेकिन बहुत रिस्की हो जाता है, क्योंकि हमें पता नहीं है अंदर गहराई में कहाँ पर पत्थर कैसे होंगे। तो लेकिन देखने में ये काफ़ी खूबसूरत है, लेकिन वहीं उतना ख़तरनाक भी है। तो मैं सिर्फ आपके लिए उसकी फुटेज ला पाया, क्योंकि इसमें हमने जाने की हिम्मत नहीं कर पाए। तो आप सिर्फ हमारी इस वीडियो में देखकर इस वाटरफॉल को आप एंजॉय कर सकते हो। दोस्तों वैसे इस वीडियो में मैं आपको इस जगह की पूरी डिटेल्स देने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूँ कि अगर आप सिर्फ यहाँ पर आते हो तो इस वाटरफॉल तक ही सीमित रहो। क्योंकि जितनी जानकारी मैंने इकट्ठा की थी यहाँ पर आने से पहले, वो सारी जानकारी मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ। जैसे कि आप अगर यहाँ पर आते हो तो आपको और कहाँ पे घूमना चाहिए, या यदि आपको खाना खाना है, या अगर आराम करना है, या यदि आपको एक दिन रुकना भी है तो आप कहाँ पर रुक सकते हो। मतलब इस जगह के आसपास की भी मैं आपको जगह दिखाने वाला हूँ। तो अभी हम यहाँ से वापस जा रहे हैं बाहर की तरफ, और बाहर की तरफ जाते ही मैं आपको और एक जगह पर लेके जाने वाला हूँ जिसका नाम है देशावर नेचुरल रिसोर्ट। ये यहाँ से कुछ 1 किलोमीटर की दूरी पर ही है। ये एक यहाँ का एक रिसोर्ट नुमा है, जो हमने रास्ते में इसका बोर्ड देखा था। तो हम वहाँ पर भी ऐसे ही सिर्फ घूमने जाने वाले हैं कि क्या है क्या नहीं, इसके बारे में पता करेंगे। ये रिसोर्ट यहाँ से कुछ ही दूरी पर है। आप यहाँ पर मतलब इसको काफ़ी खूबसूरती से इन्होंने जंगल के अंदर नेचुरल रिसोर्ट की तरह से बनाया हुआ है। और मतलब यहाँ पर आपको
मुश्किल से एक मतलब 10-15 मिनट लगेंगे। अगर आप जंजारी वाटरफॉल डालते हो तो उसके साथ में आपको इस देशावर रिसोर्ट का नाम भी ज़रूर देखने मिल जाएगा गूगल मैप पर। आजकल के ट्रेंड में यह लोकेशन प्री वेडिंग, यहाँ तक कि सॉन्ग के लिए या वीडियो शूट के लिए भी काफ़ी पॉपुलर हो गई है। यहाँ पर काफ़ी सारे लोग प्री वेडिंग के लिए आते हैं, अपने मूवीज़ या वीडियोस के एल्बम शूट के लिए आते हैं। तो ये एक लोकेशन काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर रहने के लिए मतलब कॉटेजेस भी है, तो आप यहाँ पर चाहो तो रह भी सकते हो। यहाँ पर एक रेस्टोरेंट भी है, लेकिन अभी फ़िलहाल मतलब कोरोना की वजह से, जैसे आपको पता है, हर चीज़ बंद थी। तो ये भी अभी रिसेंटली मतलब रीओपन हुआ है, तो अभी इसको अभी फिर से थोड़ा मेंटेन करने का बाकी है। तो अभी हमने जब पूछा यहाँ के मैनेजर से, तो उन्होंने कहा कि सर थोड़े टाइम में हम लोग फिर से फुल्ली रीओपन हो जाएंगे, तो सारी जो चीज़ें वो ऑपरेशनल रहेगी। और जैसे कि आप देख सकते हो, ये रिसोर्ट भी एक नदी के किनारे पर ही है। जो वात्रक रिवर जो थी वो यहाँ पर से भी गुजरती है। और यहाँ पर ऐसे भी दूसरी काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ है जो बच्चों के लिए भी है। मतलब एक इन्होंने यहाँ पर एक एडवेंचर जोन जैसा भी बनाया हुआ है, प्ले एरिया भी है जिसके अंदर झूले हैं और काफ़ी कुछ इन्होंने बच्चों के लिए यहाँ पर अलग अलग एक्टिविटीज़ रखी हुई है। तो यदि आप फैमिली के साथ भी आते हो तो आपको यहाँ पर काफ़ी मज़ा आने वाला है। इसके अलावा यदि आप मतलब यहाँ पर फंक्शंस भी रखना चाहते हैं तो भी रख सकते हो। यहाँ पर एक इनका बड़ा सा लॉन है, वहाँ पर एक स्टेज जैसा है, और स्टेज के पीछे जैसे आपको दिख रहा होगा कि ये जो कॉटेजेस है, यहाँ पर अभी 6 कॉटेजेस है। टोटल 12 कॉटेजेस बनाने का इन लोग का प्लान है। तो अभी फ़िलहाल 6 रेडी कंडीशन में है। और बाकी फ़ोटोग्राफी के लिए बहुत ही अच्छी खूबसूरत जगह है। आपको यहाँ पर फ़ोटोग्राफी करने में बहुत मज़ा आएगी। तो उम्मीद है दोस्तों आपको इस बारे में भी काफ़ी कुछ पता चल गया होगा कि अगर आपको यहाँ पर घूमना है तो जंजारी वाटरफॉल के अलावा आप और कहाँ कहाँ पे जा सकते हो। जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर अभी जो सारी चीज़ें फुल्ली ऑपरेशनल नहीं थी, तो अभी हमने पहले सोचा था कि हम खाना यहीं पे खा लेंगे, लेकिन इनका रेस्टोरेंट अभी बंद था। तो खाने के लिए मैं आपको एक ऐसी जगह का नाम बताने वाला हूँ जहाँ पर हम लोग ने खुद खाना खाया था, और ये यहाँ से करीबन 5-6 मिनट की दूरी पर ही है, और उसका नाम है होटल राज। जी हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल मेन रोड पे टच होटल है, और यहाँ का खाना काफ़ी मतलब डिलीशियस खाना था। मैं आपको डेफिनेटली ये जगह रिकमेंड करूँगा कि अगर आपको खाना है तो आप यहीं पर आइए। तो उम्मीद है दोस्तों आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया होगा, और यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में इसे शेयर कीजिए, और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, और साथ में उस बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे दोस्तों। तो डिस्कवर इंडिया बाय रोड में हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।